अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू वजियाज़ इनसाइट। कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने लगी हूँ टी केक की रेसिपी। आप इसको फ्रूट केक भी कह सकते हो। मैंने इसके अंदर किशमिश ऐड की हैं, आप इसके अंदर टूटी फ्रूटी, चॉकलेट चिप्स जो आप ऐड करना चाहते हो आप करो। और अगर आपके पास इन सब में से कुछ भी ना हो, नट्स भी आप ऐड कर सकते हैं, तो आप इसको प्लेन केक भी बना सकते हो। ठीक है, तो चलिए जी, इस रेसिपी को बिल्कुल फूल प्रूफ रेसिपी है और सुपर सॉफ्ट केक बनता है ये, और बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है अगर आप इस रेसिपी को कंप्लीट फॉलो करेंगे। जो मेजरमेंट मैं आपको बताऊंगी, जो हीट, टेम्परेचर, सब कुछ बताने लगी हूँ मैं आगे, और जो टिप्स देने लगी हूँ, तो इंशाल्लाह आपका केक भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा हमारे केक की तरह। तो आइए चलते हैं रेसिपी की तरफ। यहाँ पे मैंने एक थोड़ा बड़े साइज़ का बोल लिया है और उसके अंदर मैं 125 ग्राम्स ऑयल ऐड करूँगी। हम इसको विदाउट बटर के बना रहे हैं, ऑयल के साथ। अच्छा जी, आपकी आसानी के लिए मैंने कप की मेजरमेंट भी एक साइड पे लिख दी है ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। 125 ग्राम शुगर यहाँ पे ऐड की है। नॉर्मल जो घर की चीनी होती है उसको मैंने हाफ कप लेकर पीस लिया था। हाफ कप और 125 ग्राम शुगर, इस दोनों बराबर होते हैं। ठीक है जी, यहाँ पे ऑयल और चीनी को अच्छे तरीके से बीट करेंगे। अगर आप बटर लोगे तो बटर भी आपको 125 ग्राम ही लेना है। मक्खन लेना है, नॉट ब्लू बैंड या मार्जरीन, ये कुछ नहीं यूज़ करना है। प्रॉपर अनसॉल्टेड बटर यूज़ करना है और उसको आप ऑयल या बटर दोनों में से जो भी ले रहे हैं, पहले चीनी के साथ उसको अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे। 1 मिनट तक आप उसको बीट कीजिए। उसके बाद उसके अंदर हम 3 अंडे ऐड करेंगे। अच्छा, तीनों अंडों को मैंने पहले अलग तोड़ के सेपरेटली बोल में रख लिया था ताकि ये कि अगर कोई ख़राब या कुछ मसला हो अंडों में तो हमारा केक ख़राब ना हो जाए पूरा। तो आप भी अंडों को 1 बाय 1 या सेपरेट पहले तोड़ के रखिएगा और फिर केक में ऐड कीजिएगा बैटर में। थोड़ी सी केक की टिप्स एंड ट्रिक्स ऐसी होती हैं जो हमें कंप्लीट फॉलो करनी पड़ती हैं, क्योंकि अगर मेजरमेंट में कोई फ़र्क हो या हीट में कोई फ़र्क हो ना, तो हमारा केक ख़राब हो सकता है। यहाँ पे वनीला एसेंस मैंने 1 टीस्पून और लेमन के 4 से 5 कतरे ऐड कर रही हूँ मैं फ्लेवर के लिए, और उसको डाल के भी हमने करना है बीट। टोटल जो बीट टाइमिंग्स हैं वो मैं आपको बता दूँ कि टोटली आपको 10 से 12 मिनट मिलाकर, या हद में हद 15 मिनट आपको लगेंगे इस केक के बैटर को बीट करने के लिए। यहाँ पे इसको भी अच्छे से बीट कर लिया है। अब हमने क्या करना है, 1 कप प्लेन फ्लावर लिया है मैदा और 1 टीस्पून ही बेकिंग पाउडर है, और इसको छन्नी में छान के अच्छे से, और फिर हम ऐड करेंगे 125 ग्राम मैदा 1 कप के बराबर होता है, तो आप 1 कप ले लीजिएगा। मेजरमेंट जिस कप से करें आप मेजरमेंट कप से ही कीजिएगा, क्योंकि मेजरमेंट फिर मैं बताऊं अगर अप एंड डाउन होती है तो बेकिंग एक बहुत बड़ा आर्ट है। अगर इसकी मेजरमेंट ऊपर नीचे हो या टेम्परेचर ऊपर नीचे हो ना, तो फिर केक लाजमी तौर पे ख़राब हो जाता है। चाहे टेम्परेचर हाई हो या ओवर हीटेड हो जाता है, बहुत प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो जो इंस्ट्रक्शंस मैं आपको दे रही हूँ, वीडियो को एंड तक देखिएगा, उसको फॉलो कीजिएगा और फिर मुझे फीडबैक दीजिएगा कि आपका केक कैसा बना। और अगर आप लोगों के कोई सवाल हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या आप मुझे इंस्टा पे डीएम कर सकते हैं, तो मैं वहाँ पे भी आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगी जितना मुझे आता है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, अब यहाँ पे केक अच्छे से बीट हो चुका है, लेकिन मुझे बैटर थोड़ा सा हार्ड लग रहा था, तो 1/4 कप रूम टेम्परेचर का मिल्क मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। ठंडा नहीं ऐड करना है आपने, रूम टेम्परेचर का मिल्क ऐड करना है, या हल्का सा ल्यूकवार्म मिल्क डाल के भी अच्छे से बीट कर लूँगी। इतनी डिटेल वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आपके अगर कोई सवालात हों तो मेरी कोशिश ये है कि वो सारे इस वीडियो में सॉल्व हो जाएं बेकिंग से रिलेटेड। यहाँ पे मैंने किशमिशों को मैदे में कोट कर लिया है। उसकी वजह यह है कि हम ऑयल में केक बना रहे हैं, तो किशमिशें या टूटी फ्रूटी या नट्स जो भी होते हैं वो नीचे तह में बैठ जाते हैं। तो इस तरह कोट करने से हमारी किशमिशें कंप्लीट पूरे केक में अच्छे से सही रहेंगी। किशमिशों को ऐड कर लिया है, बस थोड़ा सा मैदा छिड़क के उसको फोल्ड कर लिया किशमिशों को मैंने चारों तरफ से। ये बहुत बड़ी ट्रिक है, टिप है कि इस तरह करने से फिर ये किशमिशें बैठेंगी नहीं। इसको आराम से स्पैचुला की मदद से हल्के से हाथ से क्लॉकवाइज फोल्ड करेंगे, क्योंकि अगर हमने इसको गलत तरीके से फोल्ड किया तो फिर हमारा केक बैठने का खदशा होगा कि वो अच्छा सा बेक नहीं होगा। इसलिए आप इसको बस 2-3 बहुत सॉफ्टली सा
हल्का सा इसको फोल्ड कर देंगे। और अब हम एक 8 इंच का पैन लेंगे। मैंने यहाँ पे लोफ पैन लिया है और उसको मैंने बिल्कुल रेडी कर लिया था पहले ही। रेडी आपको ऐसे करना है कि एक बटर पेपर नीचे तह में लगाकर ऑयल लगाएंगे चारों तरफ, या बटर लगाएंगे और फिर बटर पेपर लगाएंगे और फिर ऊपर से थोड़ा सा मैदा डाल के छिड़क कर चारों तरफ उसको अच्छे से कोट कर देंगे कि मोल्ड की सारी दीवारें मैदे से ढक जाएं। अब इस मोल्ड में मैं ऐड कर रही हूँ अपना बैटर। अगर आपके पास ये मोल्ड नहीं है तो भी आप केक बहुत आसानी से बेक कर सकते हो, कोई माइक्रोवेव हीट प्रूफ डिश में डाल के, या जो अगर आप स्टोव बेकिंग कर रहे हो तो आप किसी भी अच्छे मोटे पैने के बोल में भी बेक कर सकते हैं। इसको टैप करेंगे 2 से 3 दफ़ा ताकि अगर कोई एयर बबल हो तो वो केक में से निकल जाए। थोड़ी सी मुझे किशमिशें कम लग रही थी तो मैंने ऊपर भी डाल दी हैं। इसको अब मैं बेक करूँगी 40 to 45 मिनट्स 180 डिग्री पे 15 मिनट प्री हीटेड ओवन में। देखिए हीट का जो होता है वो हर किसी के ओवन का और स्टोव का थोड़ा सा ऊपर नीचे अलग हिसाब होता है, तो वो आपको खुद समझना पड़ता है उस टेम्परेचर को। मुझे यहाँ पे 45 मिनट्स आप देख रहे हैं कि केक माशाल्लाह फूलना शुरू हो गया है और यहाँ पे केक रेडी हो गया है। 45 मिनट्स के बाद आप टूथपिक डाल के चेक करेंगे कि अगर वो बिल्कुल ड्राई निकल रही है तो इसका मतलब है कि केक बिल्कुल रेडी है। टूथपिक आपने देखा है कि बिल्कुल ड्राई है। अब इसको हम करेंगे डीमोल्ड। मुझे इसको बेक करने में कंप्लीट 45 मिनट्स लगे थे। 30 मिनट्स के बाद मैंने इसको चेक किया था तो ये थोड़ा सा बीच में से कच्चा था, तो फिर इसको कंप्लीट मैंने 45 मिनट्स दिए हैं और 45 मिनट्स में हमारा केक है रेडी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी बहुत ही आसानी के साथ ये डीमोल्ड भी हो जाएगा। यहाँ पे मैंने इसकी साइड्स नाइफ से अलग कर ली हैं और उसके बाद इसको टर्न आउट करके मैंने डीमोल्ड कर लिया था। हियर इज़ द फाइनल लुक। देखने से ही आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। और अब इसको हम कटिंग करेंगे और उम्मीद करूँगी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे और आप लोग बेकिंग की और वीडियोस देखना चाहते हैं या आप लोग स्टोव पे बेकिंग देखना चाहते हैं तो मैं इंशाल्लाह ताला, मेरी कोशिश ये है कि मैं एक वीडियो, जिनके पास ओवन नहीं है, इलेक्ट्रिक ओवन नहीं है या माइक्रो ओवन नहीं है और वो स्टोव पे बेकिंग करना चाहते हैं, तो मेरी कोशिश ये है कि मैं आप लोगों को वो भी एक वीडियो बनाकर बताऊं ताकि सब लोग अपने घर में बेकिंग कर सकें, क्योंकि बेकिंग करने में बहुत ही मज़ा आता है। बहुत ही सॉफ्ट और मज़ेदार केक बना था और यकीन जानिए ये झटपट बिल्कुल ख़त्म भी हो गया था, क्योंकि इतने मज़े की चीज़ तो बच्चों के घर में बिल्कुल भी नहीं बचती है। तो हमारा केक रेडी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, मिलती हूँ फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अपना बहुत सारा ख्याल रखो। अल्लाह हाफिज़।